आटे को यदि आप थोड़ा पानी मिला करके ऊपर हल्दी डाल करके कहीं आपको जल जाए तो गेहूं के गीला आटे में हल्दी अंदर डाल करके बांधने से जलन में भी लाभ होता है। जैसे काम करते करते रसोई में हाथ आपका जल जाए तो इस तरह से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, बहुत ही लाभकारी है। और जैसे किसी को खांसी हो जाए तो खांसी की भी यह गेहूं दवाई हो सकती है। तो खांसी की दवाई कैसे हो सकती है? तो खांसी के लिए आप 10-15 ग्राम गेहूं को थोड़ा सा उसको दलिया बना लें, मोटा मोटा, और मोटा मोटा दलिया बना करके 10 ग्राम को आप 400 ग्राम पानी में डाल लें। उसमें मुश्किल से 1-2 ग्राम नमक डाल दें, सेंधा नमक, उसको डाल करके उबाल लें। जब 1/4 बच जाए काढ़े की तरह से, उसको आप छान करके पिएं। आप देखेंगे कि किस तरह से वो खांसी को तुरंत भगाने में ये इससे सहयोग मिलता है। तो खांसी जैसी बीमारी में भी गेहूं का जो प्रयोग है वो बहुत ही कारगर है। इसके अतिरिक्त जैसे आप लगभग 5 ग्राम दलिया को पानी में पकाएं, उसमें 1-2 पत्ती तुलसी डाल दें, 1-2 चीज़ जैसे थोड़ा सा स्वाद की दृष्टि से डालते हैं तो 1-2 पंखुड़ियाँ गुलाब की डाल दें, फिर उसको छान करके पिएं। तुलसी, गुलाब और गेहूं का ये चाय, ये जो पेय है आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप चाहें तो दूध मिला लें और आप चाहें तो उसमें मीठा भी मिला सकते हैं, चाहे तो वैसे भी आप पी सकते हैं। तो भुना हुआ जो दलिया है, हल्का भुना हुआ दलिए को आप काढ़ा बना करके उसके अंदर जो है उसको मिलाकर हल्का भूना, गेहूं को हल्का भून करके या गेहूं के दलिया को हल्का भून करके आप रख सकते हैं। रखने के बाद में उसको पानी में उबालिए, तुलसी का पत्ता और गुलाब फूल की पंखुड़ियाँ, जो देसी गुलाब की फूल की पंखुड़ियाँ होती हैं, आप उसको डाल करके सेवन करिए। तो आप देखेंगे कि वो आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट जो पेय है, चाय है, वो तैयार हो जाती है। और कमाल की बात तो यह है कि इसको समझ में भी नहीं आएगा कि क्या पिला दी गई, और वो स्वादिष्ट भी होता है और दूसरी बात तो गुणकारी भी होता है। जो चाय की जो हानि है उससे भी आप बच जाएंगे। तो खांसी के लिए भी और आपके पेय के लिए भी गेहूं का आप प्रयोग कर सकते हैं।